गाइस, तो आज हमने अपने आईटीआई पे एक रेन सेंसर अलार्म वाला एक घर बनाया। जैसे कि आपको बारिश में कभी कपड़े भीग जाते हैं, आपको पता नहीं चलता है, तो ये जो रेन सेंसर है इससे पता चल जाएगा आपको। अगर इसमें बारिश गिरता है तो कैसे पता चलता है घर में, हम उसको बताएंगे। इसके लिए हमें चाहिए एक बजर, एक स्विच और एक 9 वोल्ट बैटरी। ये डेमो के लिए है, अगर आप घर में लगाते हैं तो बड़ा बैटरी चाहिए होगा। तो अभी हम आपको दिखाएंगे जब यहाँ पे बारिश आएगा तो कैसे ये सेंसर काम करेगा। देखिए, ऐसे ये सेंसर बजेगा, फिर आप लोग को अलर्ट हो जाओगे और घर जाके अपना कपड़ा उठा सकते हो। और अगर मन करे तो ऐसे ऑफ कर दो स्विच, कितना भी बारिश आते रहे फिर पता नहीं चलेगा।